तो देखो वो क्या बोल रही है। बोले और तो सब ठीक है, एक ऐब है। बोले क्या है? कि चोर फंदी से गांजो पी बेरी है, 100 मिलो घर बारो है। दुनिया सैया की जा मुइया, हो गई सूख छुआरो। बोले जो का कैसो हो? बोले एक दिना की सुनो सकी, जब मैं धोखे में पहुंच गई और मोई देखा थी उनने अपनी चिलम तमाकू तो का ली। क्या बात है। बैठे हते बगल में ठलुआ नहीं नाय माए की बातें कर में, लेकिन मैं सब समझ गई। और बैठे हते बगल में ठलुआ, उनकी पंगू है। क्या कहते हैं? तो बोले तुमने कछु नहीं की समझा? बोले समझाओ। तो मैंने कही रात दिन देखो, बस यही काम तुम्हारो है। सैया की जा मुइया, हो गई सूख छुआरो है? आगे का कह रहे? तन के फट गए उन्ना लत्ता, जिनकी तुम्हें खबर नहीं है। जय हो। वो तुम खा चिलम चढ़ा बेचाने, चाय बिके बेला। जय हो। है तो हर भातन समझा लो वाली, पर मोरी एक न मानी है। जय हो। ठीक है, सीधी सीधा